तो जी व्यूअर्स, अब जिन जिन को भी ये प्रॉब्लम आ चुकी है उन्हीं जैसे एक पेशेंट हमारे साथ मौजूद हैं। आपको उनका कैरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट करके दिखाते हैं और देखते हैं कैरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट से पेशेंट को जो नसों पर दबाव आ रहा है उसमें किस हद तक रिलीफ मिलता है। तो जी व्यूअर्स, इस वक्त हमारे साथ एक पेशेंट मौजूद हैं। आइए उनसे पूछते हैं कि वो क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। जी मोहतरम, अपना नाम बताइए व्यूअर्स को। मेरा नाम रिजवान है। डॉक्टर साहब, मेरे ना गर्दन में दर्द रहता है, कंधों में दर्द रहता है, वो ट्रैवल करता है हाथों पे। ठीक है, सुन हो जाते हैं। ये प्रॉब्लम ना मैं पिछले 2.5 साल से फेस कर रहा हूँ। अच्छा ठीक है। तो व्यूअर्स, आइए आप पेशेंट का थोड़ा फिजिकल एग्जामिन करते हैं और देखते हैं कि इनकी नेक की रीच किस हद तक है। तो व्यूअर्स, आइए पेशेंट की नेक की मूवमेंट करके देखते हैं कि उनकी नेक की मूवमेंट किस हद तक रिस्ट्रिक्टेड हुई है और उनको किस हद तक पेन आ रहा है। जी रिजवान साहब, अपनी नेक को राइट साइड पे मोड़िए। तकलीफ आ रही है इससे आगे? हाँ जी। ठीक है। अपनी नेक को लेफ्ट साइड पे मोड़िए। नहीं, इससे ज्यादा नहीं हो रही। ठीक है। इससे आगे तकलीफ आती है आपको? हाँ जी। ठीक है। तो जी व्यूअर्स, जैसा कि आपने देखा कि पेशेंट की नेक की मूवमेंट 5 से 10% से ज़्यादा नहीं है और नेक की मूवमेंट रेस्ट्रिक्टेड हुई है ड्यू टू C5, C6, C7 डिस्क बल्ज होने की वजह से। तो आइए आप पेशेंट का आपको कैरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट करके दिखाते हैं और बताते हैं कि कैरोप्रैक्टिक सेशन के बाद पेशेंट को किस हद तक रिलीफ मिलता है। तो जी रिजवान साहब, अपनी ज़रा नेक की एडजस्टमेंट करने दीजिएगा मुझे। पेन आ रही है? हाँ जी। ठीक है, 1 मिनट रिलैक्स हो जाइए। टेक अ डीप ब्रीथ। हल्का सा लूज छोड़िए। कैसा फील कर रहे हैं? अच्छा फील कर रहा हूँ। कोई दर्द, कोई पेन? काफी हद तक रिलीव है। तो व्यूअर्स, आइए अब रिजवान साहब की नेक की मूवमेंट चेक करते हैं कि कैरोप्रैक्टिक सेशन के बाद पेशेंट को किस हद तक रिलीफ मिला है। रिजवान साहब, अपनी नेक को राइट साइड पे मोड़िए। कोई दर्द? नहीं, हल्का है। लेफ्ट साइड पे गर्दन को मोड़िए। बेहतर। जी व्यूअर्स, जैसा कि आपने देखा कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट से आपके मसल्स की टून भी बेहतर होती है, आपकी डिस्क की जो सेटिंग खराब हुई होती है वो भी ठीक होती है और नसों पर प्रेशर रिलीज होने से आपकी जो गर्दन कंधों में दर्द आ रहा होता है, हाथ सुन्न हो रहे होते हैं, रात में आपके हाथ शल हो जाते हैं, ढीले पड़ जाते हैं, आप इन तमाम इश्यूज से ठीक हो सकते हैं विद कैरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट और विद गुड पोस्चर और एंड विद सम बैलेंस विटामिन। आप एक हेल्दी और अच्छी जिंदगी गुजार सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा। अब तक के लिए कैरोप्रैक्टिक असद मिर्जा को इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।